अरे ये क्या, मेरे भाई की प्लेट में तो बर्गर है, तो चलो मैं अपनी प्लेट में देखती हूँ। अरे ये क्या, मेरी प्लेट में तो बहुत ही गंदी चीज है, तो चलो मैं इसे अपने खाने से बदल लेती हूँ। चलो बहन में भी आ गया। स्टोन पेपर सीजर, हुर्रे में तो जीत गई, तो चलो मैं देखती हूँ कि मेरी प्लेट में क्या है। अरे इसमें तो यम्मी यम्मी बर्गर है, तो चलो मैं इसे जल्दी से खा लेती हूँ। यम यम, ये बर्गर कितना डिलीशियस है, मैंने तो आज से पहले ऐसा खाना कभी नहीं खाया। चलो अब तो मेरा पेट पूरा भर गया। चलो तो मैं अपनी प्लेट भी खोल लेता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप अपने पापा से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे इसमें तो ये चॉकलेटी छोटा वाला बर्गर है, तो चलो मैं इसे ही खा लेता हूँ। और आपका मोबाइल कितना चार्ज है कमेंट में बताओ।